ये है काले अमरूद का पेड़, यानी कि अभी पौधा ही है। इसके पत्ते एकदम काले हैं, आप देख सकते हैं, पत्ते बिल्कुल काले हैं। और ये अमरूद जो होता है आपको नर्सरी में शायद मिल जाए, और मुझे तो खैर बड़ी मुश्किल से ये अमरूद, काला अमरूद मैंने ढूंढा था। आप में से कई लोगों ने देखा होगा, कई लोगों ने नहीं भी देखा होगा इसको। इसके जो पत्ते होते हैं ये, और इसका काला अमरूद, ये दोनों चीज़ें जो होते हैं खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होते हैं। जैसे मैंने वीडियो अपलोड किया था, उसमें मैंने छोटे वाले काले पत्ते के बारे में बताया था, जो एक जी की, देखिए इसका साइज़ एक उंगली के साइज़ के ही बराबर है इन पत्तों का। तो इन पत्तों को आप धोकर अगर मुंह में रख लेते हैं, सिर्फ इतने ही दांत मारें, जिससे कि आपके मुंह में रस उसका जाता रहे, गले में, पत्ता नहीं खाना है। तो ये जो होता है पत्ता आपकी खांसी को बहुत जल्दी ठीक कर देता है। और जो धसके वाली हल्की हल्की धसक की खांसी होती है, जो हल्की हल्की बस उठती रहती है, उससे ना कफ आता है, ना कोई बहुत तेज धसका लगता है, ऐसा कुछ नहीं होता, बस हल्की हल्की धसकी लगती रहती है। उस खांसी के लिए भी जो पत्ते होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। और अब मैं दिखाती हूँ इसके अमरूद। ये देखिए, ये काला अमरूद, अब आप देखिए, ये देखिए, ये अमरूद का रंग कितना काला है। ये देखिए, काले रंग का अमरूद है ये। और ये अमरूद अंदर से पिंक कलर का होता है। इससे 2 अमरूद लगे हैं इसमें, 2 अमरूद मेरे और थे तो वो तोड़ लिए मैंने। ये काले ही रंग के इसके पत्ते होते हैं और पूरा काले रंग का इसका अमरूद होता है। ऊपर से स्किन इसकी बहुत ज़्यादा डार्क होता है। और ये देखिए, और ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल। अगर आपको ये अमरूद कहीं मिले मार्केट में, वैसे ठेलों पर तो कभी नहीं दिखता ये पौधे घर में ही लगाए जाते हैं, फिर ये पेड़ बन जाते हैं बड़े। और ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल होते हैं इसके पत्ते, और ये अमरूद भी। और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि जो अमरूद मैं आपको बता रही हूँ काले रंग का, वो कैसा है। ये देखिए, ये अमरूद का अंदर से ये ऐसा मजेंटा पिंक कलर होता है। एक्चुअली अमरूद छोटे ही टूट गए थे, तो मैंने आपको दिखाने के लिए इसको काट दिया, वरना ये अमरूद साइज में थोड़ा बड़ा होता है। और ये अमरूद बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है। इसके हेल्थ बेनिफिट्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। एक लाल रंग का अमरूद होता है जो अंदर से लाल होता है, वो अलग, उसकी जो क्वालिटी होती है वो अलग होती है। लेकिन जो काले रंग का अमरूद ऊपर से होता है और अंदर से लाल होता है, ये अमरूद जो होता है बहुत ज़्यादा खांसी, कफ, कोल्ड और धसक, जिसको धसके उठते हैं, बहुत ज़्यादा नींद नहीं आती रात रात भर, दवाइयाँ खाने से अच्छा इस आप अमरूद इसको खाइए, तो ये बहुत ज़्यादा फायदा करता है। इसी तरह की छोटी मोटी इन्फॉर्मेशंस मैं कभी कभी अपलोड करती हूँ। ज़्यादातर जो वीडियोस होते हैं वो थायराइड के ऊपर ही होते हैं। तो फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। टिल देन, बाय बाय।